अगर तुम उसे पहली बार देखो तो लगेगा जैसे जंगल का सबसे मजबूत जानवर यही है। लंबी दौड़ें, ऊंची छलांगें, दुश्मनों से बेखौफ। लेकिन हकीकत उसके उलट थी। ज़ारो सब कुछ हैंडल कर लेता, बस बादल का एक टुकड़ा उसका दिल हिला देता था। और ये बात जंगल में किसी को भी समझ नहीं आती थी। सुबह की रोशनी अभी पूरी तरह फैली भी नहीं थी कि सवाना की जमीन पर दौड़ने की आवाज गूंजने लगी। ज़ारो पूरी रफ्तार से भाग रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे कहीं किसी मुकाबले में हिस्सा ले रहा हो। हिरन, बंदर, खरगोश सब अपनी अपनी जगह रुक गए। बंदर ने दोनों हाथ ऊपर करके चीखा, यार आज क्या सीन है? सुबह सुबह इतनी फुर्तियां? ज़ारो ने दौड़ते हुए ही जवाब दिया, बादल। सब ने आसमान की तरफ देखा। आसमान बिल्कुल शफाफ नीला, एक बादल तक नहीं था। बंदर हंसा, ये तो धूप है जनाब। ज़ारो रुका, लंबी सांसें लेते हुए बोला, मैंने दूर कहीं नमी की खुशबू महसूस की है, बारिश आने वाली है। और अगले ही लम्हे पूरा जंगल ज़ारो की तरफ देखकर हंस पड़ा, क्योंकि बारिश अभी कई मील दूर थी और ज़ारो अभी से अपनी एंटी बारिश मोड में जा चुका था। सवाना में ज़ारो एक हीरो समझा जाता था। वो सबसे तेज भागता, सबसे ऊंचा छलांग लगाता, शिकारियों से तेज रद्दे अमल देता। जब कोई खतरा होता, सब जानवर जानते थे कि ज़ारो भागकर खबर दे जाए। लेकिन उस बहादुर किरदार में एक ऐसी चीज छुपी थी जिसे वो पूरी दुनिया से छुपाता था। वो बारिश से डरता था, ना बिजली से, ना गरज से, सिर्फ बारिश से। जब भी बादल आते, ज़ारो का सीना तंग होने लगता। जब हवा में नमी बढ़ती, वो फौरन घास में छुपने के जतन करने लगता। ये उसके बचपन की एक गलत फहमी थी। एक बार बारिश में वो फिसल कर अपने झंड से अलग हो गया था। वो चंद घंटे अकेला रहा। तब से बारिश के साथ एक खौफ जुड़ गया। ज़ारो खुद को बहादुर समझता था, लेकिन उसके बारिश नापसंद करने का मामला जंगल में मजाक बन चुका था। जब भी दूर कहीं हल्का सा बादल नजर आता, ज़ारो सब जानवरों को खबरदार करता, तवज्जो दे, मुमकिना बारिश की वार्निंग। बंदर हंसता, यार वो बादल है ही नहीं, धूल का झोंका है। हिरन सर हिलाता, यार थोड़ा रिलैक्स करो। लेकिन ज़ारो के लिए ये हंसी नहीं, ये सच का इनकार था। जो उसने सूंघ लिया था वो हमेशा खतरे की बू लगती थी। ज़ारो के पास एक बारिश बचाओ प्रोग्राम था। वो रोज सुबह बड़ी बड़ी दरख्तों के पत्ते इकट्ठे करता। बंदर पूछता, भाई तू पत्ते क्यों जमा करते हो? ज़ारो जवाब देता, बारिश प्रूफ जैकेट बना रहा हूँ। बंदर हंसी से लोट-पोट हो जाता। ज़ारो उन पत्तों को अपने जिस्म पर तरतीब से चिपकाने की कोशिश करता, लेकिन हर बार वो पत्ते फिसल कर गिर जाते। ज़ारो के पास एक खास मूव थी, सीधे खड़े होकर 4 बार आसमान को देखना, फिर गर्दन दाएं बाएं घुमाना, फिर हवा सूंघकर फैसला करना। बारिश का इम्कान 37%। जंगल वाले इसे कहते थे ज़ारो का वेदर डांस। कभी कभी बादल की शक्ल लगने वाली चीज असल में बस उड़ती धूल होती। ज़ारो देखकर चीखता, वो देखो बादल। दौड़ पड़ता, सब हंसते रह जाते। एक दिन जैसे ही धूप निकली, घास पर शबनम चमकी। ज़ारो ने देखा और चीखा, ओ नहीं, बारिश रात को हो गई थी। मेरी धारियां, मेरी धारियां। जब इसने पानी की बूंदें चाट कर चेक की तो उसे पता लगा कि ये तो शबनम है। ज़ारो ने एक पनाहगाह बनाई, सफेद पत्थरों, सूखी लकड़ियों और घास के गोले से। लेकिन जैसे ही बंदर उसके अंदर गया, छत गिर गई। बंदर बोला, यार इसमें तो बारिश क्या, हवा भी बर्दाश्त नहीं करेगी। ज़ारो ने सर्द आह भरी, मुझे बेहतर इंजीनियर की जरूरत है। एक दिन हरन इस किताबी जिंदगी का तमाशा देखकर बोला, ज़ारो कभी सोचा कि जो चीज तुमसे भागने पर मजबूर करती है, शायद वो इतनी बुरी हो ही ना? ज़ारो चढ़ गया, मैं बारिश को जानता हूँ, वो खतरनाक होती है। हरन ने जवाब दिया, खतरा हमेशा बाहर नहीं होता, कभी कभी बस अंदर होता है। ज़ारो ने कान झटके, मैंने फैसला कर लिया है, आ रही है तो मैं तैयार रहूंगा। कई दिन तक धूप रही। ज़ारो ने सुकून का सांस लिया, लेकिन एक सुबह हवा में नमी बहुत बढ़ गई। उसने फौरन घास सूंघी, मट्टी का जायका चखा, पत्ते हिलाए। थोड़ा सा भीगा हुआ लग रहा है, बारिश आज जरूर आएगी। और वाकई
दोपहर के वक्त आसमान पर गहरे बादल छा गए, जोर की हवा चली, दरख्त झूमने लगे, जानवर पनाहगाहों की तरफ भागे और ज़ारो वो हमेशा की तरह भागने लगा। लेकिन इस बार कुछ मुख्तलिफ हुआ। रास्ते कीचड़ से भरा हुआ था। ज़ारो फिसलकर एक छोटे तालाब के किनारे जा गिरा। वो हाँप रहा था, डरा हुआ था। बारिश तेज हो गई थी। तालाब के किनारे एक छोटी चिड़िया ने उसे देखा। वो बोली, तुम हर बार बारिश से ऐसे भागते हो जैसे बारिश तुम्हें नुकसान पहुंचाएगी। ज़ारो बोला, हाँ पहुंचाती है। चिड़िया हंस पड़ी। मैं छोटी हूँ, कमजोर हूँ, लेकिन बारिश ने कभी मुझे नुकसान नहीं दिया। वो मुझे साफ करती है, मेरी पर चमकाते हैं। ज़ारो बोला, मेरी धारियां अगर मिट गईं तो मैं क्या रह जाऊंगा। चिड़िया ने तालाब की तरफ इशारा किया। जाकर देखो क्या बारिश ने कुछ बदला। ज़ारो आहिस्ता आहिस्ता उठा, पानी में झांक कर देखा। उसकी धारियां पहले से ज्यादा साफ, वाज़े और चमकदार थी। हर बूंद उसके जिस्म पर मोती की तरह चमक रही थी। उसका दिल धीरे धीरे नर्म होने लगा। पहली बार उसे महसूस हुआ कि बारिश शायद दुश्मन नहीं थी। ज़ारो खड़ा हुआ, आंखें बंद की, बारिश को महसूस किया। पहले डर, फिर हैरत, फिर खुशी। वो बारिश में घूमने लगा, दाएं बाएं हिलने लगा, फिर अचानक एक छोटा सा नाच करने लगा। जंगल ने पहली बार ज़ारो को बारिश में मुस्कुराते देखा। बारिश रुक गई, सूरज निकला, कौस कज़ा आसमान पर फैल गई। ज़ारो जंग में वापस आया। सारा जंगल हैरान कि आज वो बारिश से ना भागा बल्कि नहाया है। बंदर ने पूछा, यार ये तुम हो या कोई और? ज़ारो मुस्कुराया, बारिश ने मुझे नहीं बदला, मैंने अपने डर को बदल दिया है। हिरन ने सर हिलाया, आज तुम वाकई बहादुर लग रहे हो। ज़ारो ने कहकहा लगाया, मैं मौसम से नहीं भागूंगा, जिंदगी से भागने का कोई फायदा नहीं। खौफ बाहर से नहीं आता, खौफ वो होता है जिसे हम अपने अंदर पालते हैं, और जो उसे एक बार देख ले वो आजाद हो जाता है।